Good morning, YouTube, and welcome to सोनू गुप्ता फिटनेस YouTube चैनल। और कैसे हैं आप सब? मैनू लास्ट जी मैं वीडियो पाई सी आपां उहदा मैनू बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिलिया, थैंक यू वेरी मच। अज असी गुरु प्रसादम सीरीज़ का नैक्सट टॉपिक जिहड़ा कि हैगा बहुत ही आम जिहा हैगा ये, ठीक है। जिस तरह हुण सर्दियाँ आने वाली हैं, ठीक है जी। सो विंटर शुरू होने वाली है, तो सीजन चेंज होने के नाल ये आती है। सो उसका नाम हैगा जी नॉर्मली जिहड़ा हुंदा सानू फ्लू, बुखार, जुकाम, ठीक है जी। फीवर और जुकाम, इहदे उत्ते आपां अज गल करांगे। सो ये है साडा टॉपिक। लास्ट वीक जी वीडियो सी तुहानूं पता कि वो बहुत ही लेट आई सी थोड़ी जी, ठीक है जी। सो वो सॉरी आप मंगी सी। सो अज असी इस हफ्ते बिल्कुल भी देरी नहीं की और असी इस हफ्ते आ गए हैं यूट्यूब के उत्ते। अपनी हर वीक वीडियो आनी ही चाहिए है, ठीक है जी। सो ज़रूरी है ये, ठीक है ना। ये नहीं होना चाहिए कि एक हफ्ता साडा लेट हो गया, बट कुछ कारणों करके लेट हो जाता। बट अगे तो आप यही कोशिश करनी है और बहुत ज़्यादा तरीके कोशिश करनी है, ठीक है जी, कि वीडियो जी हैगी हर हफ्ते पाई ही जाए, अपलोड हो। सो सोनू गुप्ता फिटनेस जोड़ा है वो एक्टिवेट रहे, ठीक है जी। ताकि थोड़ा मैं प्यार मिलता रहना। सो 56 सबसक्राइबर ही आ पिछले हफ्ते के। सो कोई गल नहीं। सो बहुत जल्दी मैंने पता कि 100 सबसक्राइबर जोड़े है वो सानू जोड़े है मिल जाने हैं, ठीक है जी। सो थैंक यू वेरी मच थोड़ा बहुत सारा का। सो शुरू करते हैं जी आप अज का टॉपिक, ठीक है जी। सो जिस भी इंसान को ये प्रॉब्लम हो 8010725725 और 8882725725 से कॉल करके अपना जोड़ा है गुरु प्रसाद मंगवा सकता और 2 तो 3 महीने का कोर्स करके अपनी प्रॉब्लम सही कर सकता। सो सब तो पहला जी जुकाम और फीवर के लिए जो यूज़ करना गुरु प्रसाद के सानू अगर हैगा तो असी इन्फेक्शन का प्रसाद ब्लू कलर का इस तरह का लोगो बनया हुआ इतने इन्फेक्शन का प्रसाद। इनू असी सवेरे दोपहर या रात किसी भी एक टाइम एक गिलास कच के गिलास के 15 मिनट तक इनू आप रखना गर्म पानी में। और जिस तरह असी 51 बीमारी वाला 20 मिनट रखते हैं, इनू 15 मिनट रखना और असी सारिया जड़ी बूटियां नाल ही निकल लैनियां। 15 मिनट में गर्म पानी रखना कच के गिलास में। तो सिंपल है बनाना पीना। सो हर तरह का बुखार जिस भी इंसान को बुखार, स्पैशली ये इन्फेक्शन वास्ते का नाम ही इन्फेक्शन केयर रखा गया इस करके। तो किसी भी तरह का बुखार ना हटता हो, ठीक है जी। किसी भी तरह की किसी भी इन्फेक्शन हो स्किन के ब्लड में असी एक होर चीज़ पैकेट ऐड करते हैं, नाम है श्री शिवर ही हो। तो किसी भी तरह की इन्फेक्शन बुखार के लिए बहुत कारगर है। तो सैकेंड चीज़ जी असी खावे वो हैगी 2 तरह की टैबलेट का कॉम्बो जी कि ऑफकोर्स फीवर अवे के नाम पर। एक तो 2 कैप्सूल विद वाटर बिफोर मील, रोटी तो पहला असी खानी है सवेरे शाम, आधा घंटा पहला एक सवेरे और आधा घंटा पहला एक शाम को। ही असी ये भी एक दोनों असी ऐड कर लेनी। सो यदा नाम है एंटी एलर्जिक। एलर्जी किसी भी तरह की हो, बुखार तो किसी भी चीज़ तो सूँ एलर्जी हो सकती है। तो उस तरह की किसी भी एलर्जी वास्ते सूँ एंटी एलर्जिक तुम देख सकते, मैं नेड़े तो दिखाना इस तरह की यह डब्बी दसती है एंटी एलर्जिक की, ठीक है जी। सो ये 2 तरह की टैबलेट्स है जिन्होंने भी बुखार और जुकाम हो, इन्फेक्शन का प्रसाद, एंटी एलर्जिक और फीवर हो, ये दोनों एक सवेरे शाम रोटी तो पहला तुम लैनी है, ठीक है जी। सो बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ये, ठीक है जी। सो दवाई को असी ना ही लईए तो सही गल है, क्योंकि दवाई हर साल सानू ये चीज़ होनी है और हर साल असी दवाई खा के अपने अंदर साइड इफेक्ट क्यों पैदा करने, ठीक है जी। सो यदा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, सानू पता ही सारा। मैं थोड़े नाल होर चीज़ शेयर करना गाइस, वो जिन्हों कि कहते हैं जी टेस्टी हर्बल काढ़ा के नाम से आ पैकेट आता, छोटा जहा पाउच है, ठीक है जी। सिर्फ 12 रुपये का पीस है सारे, ठीक है जी। और ये असी इतने लिखा हुआ है कि किसी भी तरह की इम्यूनिटी एक्चुअली इम्यूनिटी बूस्ट करने से हेल्प करता, वायरल इन्फेक्शन लड़न से सानू हेल्प करता, कफ कोल्ड एंड फीवर किसी भी तरह का बुखार जुकाम खांसी हो, इन्फेक्शन हो, इम्यूनिटी बूस्ट करना हो, इन लै सकते हैं। नाम है टेस्टी हर्बल काढ़ा। सो इनू भी तुम 150 ml वाटर ला लेना, वो 5 मिनट
थोड़ा जिहा लैके एक चम्मच या आधा चम्मच लैके बॉयल करना और उस तो बाद असी ये हनी और लैमन या जिंजर अदरक शहद या एक नींबू ठीक है तिना चो कोई भी चीज़ असी ऐड कर सकते हैं तिने नहीं पानी तिना चो एक आप चीज़ ऐड करके सो इन उस अकॉर्डिंग टू टेस्ट अपने आप बना लेना ठीक है। सो बहुत ही ज़बरदस्त हैगा ये सो तुहानू ये भी ट्राई करना चाहिए 12 रुपये का पीस है पैकेट इहदा मिल जाता है 120 रुपये का सिर्फ और 10 पीस होंगे एक मेरे को अवेलेबल है इसमें तुम लै सकते हैं आके ठीक है जी। सो मेरा नंबर है 9464734217 अगे तो दसिया है सो आके तुम लै सकते हैं जी। तो जोड़े मेरे तो नेड़े जोड़े हुशियारपुर के एरिया ये वीडियो देखोगे वो आके मैंने देख सकते हैं कॉल कर सकते हैं ठीक है जी मैनू और सेंटर आ सकते हैं हुशियारपुर साडा एक सेंटर है उत्थे भी आके गल कर सकते हैं। तो ये सब कुछ साढ़े को मिलेगा। तो 4 चीज़ें मैं तुहानू दसियां जी इन्फेक्शन का प्रसाद फीवर अवे टैबलेट एंटी एलर्जिक एंड दैन टेस्टी हर्बल काढ़ा सो ये तुसीं लो और फीवर कईयां नूं इदां हुंदा कि हर मतलब फीवर जाता ही नहीं है चढ़ता उतरता फिर चढ़ जाता फिर उतर जाता ठीक है। सो बेसिकली एक बॉडी की कह लो कि हैबिट भी बन जाती है तो उस इन्फेक्शन वो बेसिकली इन्फेक्शन करके होंगे सारा कुछ सो इन्फेक्शन भी दूर करता है। सो थैंक यू वेरी मच लव यू ऑल सोनू गुप्ता फिटनेस जिंदाबाद। सो कल गाइज मेरा लैग डे सीगा बट मैं थोड़ा घर देने शॉपिंग चला गया था शाम को सो मेरा लैग डे कल नहीं हो पाया। सो अज साडा हैगा जी अपर बॉडी जो कि हैगी शोल्डर्स और माई चैसट सो असी दोनों को अज ट्रेन करना ठीक है जी। सो वीडियोज़ मैं कुछ पाइया हुई हैं तुम देख सकते हैं पुरानिया वीडियोज़ जिद मैं चैसट का एक लेवल दिता हुआ सो बहुत ही जल्द मैं ये भी लैके आऊँगा चीज़ जिहदी कि होर बॉडी पार्ट्स की ट्रेनिंग भी दिखाई जाएगी तुहानू। थैंक यू वेरी मच लव यू और बाय बाय सोनू गुप्ता फिटनेस जिंदाबाद थैंक यू।